सुबह की शुरुआत होती है मेरी इस मैजिकल ड्रिंक से। यह है कोलेजन ड्रिंक। ये मैं रोज़ सुबह पीती हूँ। उसके साथ मैंने अंडा लिया था। अगर किसी को रेसिपी चाहिए हो तो मुझे कमेंट कर देना, मैं बता दूँगी। इससे स्किन बहुत ग्लो करती है। शाम में मैंने अपने भतीजों के लिए बनाए थे, उनकी ज़बान में बोलो तो कुकीज़, पर ये कुकीज़ नहीं है गाइज़। ये आप सबको पता है क्या है। जिसको पता है कमेंट में बताना ये क्या है। इसकी भी रेसिपी मैंने बहुत बार शेयर की है, जिसने नहीं देखी वो जाके देख लो। अब्बू को चाय देने के बाद मैं बाहर गई, मुझे ज़रा वैक्सिंग करवानी थी। मैंने जल्दी से वैक्सिंग कराई। यार बहुत पेनफुल प्रोसीजर है, बट नो पेन नो गेन, ऐसा ही है। आपको खूबसूरत दिखने के लिए बहुत सारी तकलीफ़ों का सामना करना पड़ता है। उसके बाद मैंने कुछ कड़ी पत्ते के कड़ी पत्ते तोड़ लिए थे एंड मैं घर पे आई, मैंने जूस पिया। रात के खाने में था कबाब पराठा। मुझे शामी कबाब बहुत ज़्यादा पसंद है। जिसको पसंद है वो भी कमेंट में बता देना। आज सिर्फ कमेंट्स वालों के लिए लगता है ये वीडियो। अच्छा, उसके बाद हमने कुछ मेहमान आए थे, कोल्ड ड्रिंक पी, चिप्स खाए एंड दैट्स इट। आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़, थैंक यू, बाय बाय।